मानव जीवन सफल हो जाए। शीश पे गंग उमा अर्धंग, गले में लिपटाए है भुजंग। देवता ऋषि मुनियों ने मानी, शिव समान दूजा नादानी। वेद पुराण की भी है वाणी, शिव शंभु है औघड़दानी। भूत प्रेत भी इनको भाती, देव के देव महादेव कहलाती। असमसान का भस्म लगाती, महाकाल बन प्रलय मचाते। अजर अमर शिव है अविनाशी, जिनके त्रिशूल पे बसी है काशी। वस्त्र खाल बागांबर साजे, त्रिशूल डमरू हाथ विराजे। सत्य है शिव ही सुंदर, करुणा के अवतार। जो भी जपे शिव नाम को, उसका होता। बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय। सबसे बड़ा है शिव का नाम, सबके बनाते बिगड़े काम। शिव साकार शिव ही निराकार, सब सबके जीने का आधार। शक्ति को आधार बनाया, सारी सृष्टि को शिव ने बनाया। गुरुओं के गुरुदेवों के देव, शिव शंकर भोले महादेव। शिव भक्तों के संकट हरते, मनोकामना पूरी करते। कालकूट विष विनाशकारी, जग जग में फैलाई महामारी। समुद्र मंथन से प्रलयंकर, निकला था विष अति भयंकर। देव दानव मानव चिल्लाए, किसी को कुछ भी समझ न आए। कालकूट विष करने लगा जीवों का संहार। शिव पी गए विष का प्याला, जग पे किया उपकार। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव तारकेश्वराय, शिव कुलांटेश्वराय। विष ने कंठ नीला कर डाला, नीलकंठ पड़ा नाम निराला। विघ्न विनाशक कृपा निधान, श्री गणेश शिव की संतान। शिव के पुत्र कार्तिक अति प्यारे, असुर तारकासुर को मारे। जय हो शिव शंकर त्रिपुरारी, नित करते नंदी की सवारी। जल थल नभ में विचरण करते, भक्त जनों के संकट हरते। अकाल मृत्यु देते टाल, भक्तों को रखते खुशहाल। शीघ्र ही शिव जी खुश हो जाते, वर देने बिना देर लगाते। उमा ने शिव में ध्यान लगाया, पति रूप में शिव को पाया। औघड़दानी को प्यारा, शुभ दिन है सोमवार। सोमवार व्रत जो करे, सुखी रहे परिवार। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव कोटेश्वराय, शिव कोटेश्वराय। अक्षत चंदन जो भी चढ़ाए, इच्छा उसकी पूर्ण हो जाए। गंगा जल जो शिव को चढ़ाते, मन चाहा वर शिव से पाते। बेल पत्र शिव की मन भाए, जो भी चढ़ाए खुशियाँ पाए। जो भी व्रत भूखे शिवरात, कृपा की शिव जी करे बरसात। अन्नदाता धनदाता शिव है, सबके भाग्य विधाता शिव है। शंकर का कण कण में वास, रहते सदा भक्तों के पास। शिव का जो करते हैं जाप, भस्म हो जाते उनके पाप। शिव को भजे वो शिव को पाए, शिव जी शोक संताप मिटाए। शिव दर्शन को जाइए, तज ममता अभिमान। ज्यों ज्यों पग आगे बढ़े, कोटिन याज्ञ समान। ओम नमः शिवाय, ओम नमः
पाकर ज्ञान शनि देव भी बने महान। त्रिपुरासुर उत्पात मचाया, सब देवों को बंदी बनाया। शिव जी ने त्रिशूल उठाया, त्रिपुरासुर को मार गिराया। सदा सत्य की रक्षा करते, महाकाल से सभी है डरते। शिव शंभु की कृपा अपार, शिव ही जग के तारनहार। सर्वप्रथम शिव डमरू बजाए, जिसकी ध्वनि से शब्द बनाए। शब्दों का जब हो गया ज्ञान, लिखे गए तब वेद पुराण। गीत नृत्य संगीत सिखाए, शिव शंभु नटराज कहाए। आदि गुरु महादेव ने दिया शब्द का ज्ञान। गीत नृत्य संगीत की शिक्षा की प्रदान। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव तारकेश्वराय, शिव कुलांटेश्वराय। परम ज्ञान का देते प्रकाश, काम क्रोध का करते नाश। अहंकार और लोभ मिटाते, सत्य मार्ग शंकर दिखलाते। ऊंच नीच का भेद मिटाते। शिव को भजे वो शिव को पाते, द्वादश ज्योतिर्लिंग का दर्शन। तन मन को कर देता पावन, मधुर मनोहर अति मन भावन। शिव को प्यारा लगता सावन, शिव से ज्योति पाए दिवाकर। जग ज्योतिर्मय करे प्रभाकर। शिव जी में जो ध्यान लगाए, उस पे शिव कृपा बरसाए। भक्तों का करते कल्याण, शिव जी जग में बड़े महान। त्रयोदशी व्रत जो करे, शिव में ध्यान लगाए। सदा सुखी संपन्न रहे, बिन मांगे सब पाए। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव तारकेश्वराय, शिव कुलांटेश्वराय। महामृत्युंजय शिव का जाप, रोग दोष दूर कर संताप। रुद्राभिषेक भी शिव को प्यारा, जो भी करे सुख पाए सारा। शिव से पाकर के वरदान। मूरख भी बनते विद्वान, ब्रह्मा विष्णु शीश झुकाते। महादेव के दर पे आते, बने काल भैरव द्वारपाल। संग में रहे भूत बैताल, गिरजापति गिरजा के संग। पी के भंग है मस्त मलंग। शिव जी हैं संकट के नाशक, मंगल कारक विघ्न विनाशक। तीसरा नेत्र शिव जब खोले, महाप्रलय हो धरती डोले। शिव ही जग का पालन करते, शिव ही करे संहार। सारे श्रेष्ठ समाहित शिव में, शिवमय है संसार। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव विंदेश्वराय, शिव नागेश्वराय। जो भी दर पे हार के आते, शिव शंभु उसे जीत दिलाते। शिव की महिमा अपरंपार, दूर करे मन का अंधकार। शिव का जो करते गुणगान, उनका शिव करते कल्याण। जटा से बहती पावन धारा, जिसने सारे जग को तारा। तीनों लोक के शिव है स्वामी। अर्धनारीश्वर अंतर्यामी, हर मुश्किल करते आसान। शिव के भक्त न हो परेशान। भूखे को अन्न दे, प्यासे को पानी। शिव ही अमरनाथ बर्फानी, सदा ही रहते भक्त के पास। बन गए विद्यापति के दास। शिव जी ही साकार है, शिव ही है निराकार। जो देखे जिस रूप में, सपने हो साकार। नमः शिवाय,
असुर को शिव ही मारे, असुर जलंधर को भी संहारे। जब जब बढ़े अधम अभिमानी, तब तब आते औघड़दानी। पापी दुष्ट को मार गिराते, पाप मुक्त धरती को कराते। जब जब भक्त पे संकट आया, शिव जी ने त्रिशूल उठाया। शिव जी तनिक न देर लगाते, भक्तों के सभी कष्ट मिटाते। शिव के भक्तों को कृष्ण ने मारा, वाणासुर ने शिव को पुकारा। तेरे कृष्ण से जान बचाओ, मेरे शिव शंभु आ जाओ। अपने भक्त की सुनी पुकार, नंदी पे होके चले सवार। क्रोधित होकर कृष्ण पे लिए त्रिशूल उठाए। भीषण युद्ध को रोक दे, ब्रह्मा जी तब आए। बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय। जो भी चाहे दिल में बसा ले, भक्त जनों के शिव रखवाले। कोई नहीं है जग में अपना, सत शिव भजन जगत सब सपना। तन में शिव है मन में शिव, दिल की हर धड़कन में शिव। ये मत पूछो कहाँ मिलेंगे, जहाँ पे ढूंढो वहाँ मिलेंगे। शिव शंभु का बोलो जयकारा, मिल जाएगा शिव का सहारा। शिव अनंत शिव कथा अनंता, कहीं सुने ही बहुविधि सब संता। जो भी शिव में मन को रमाता, शीघ्र ही शिव का दर्शन पाता। शिव की आरती जो भी गावे, बसी वैकुंठ परम पद पावे। अंत समय शिव नाम ही मुक्ति का है द्वार। शिव का नाम जो भी भजे, उतरे भव से पार। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शिव गंगाधराय, शिव गंगाधराय। छोड़ देनैया शिव के सहारे, शिव भव सागर पार उतारे। शिव चालीसा जो भी गाए, जन्म मरण से मुक्ति पाए। हर हर महादेव की नारे, जो भी लगाए कभी न हारे। श्री राम ने लगा के नारा, लंका में रावण को संहारा। शिव पर सदा रखो विश्वास, पूरी होगी मन की आस। शिव का भजन जो सुने सुनाए, जीवन में हर खुशियाँ पाए। शिव शक्ति का मिले सहारा, पुत्रहीन को पुत्र हो प्यारा। शिव को भजे जो मन चित लाए, मनोकामना पूर्ण हो जाए। निश दिन सुमिरन जो करे, पावन शिव का नाम। सभी बाधाएं दूर हो, बनते बिगड़े काम। ओम नमः शिवाय, बोलो ओम नमः शिवाय। नमन करो स्वीकार हमारा, भोलेनाथ करे ध्यान तुम्हारा।
आज हम भगवान भोलेनाथ की महिमा का वर्णन करेंगे। भगवान भोलेनाथ का साधारण सा मंत्र जपने और श्रवण करने मात्र से ही भक्तों का कल्याण हो जाता है। भगवान भोलेनाथ की महिमा अनंत और अपार है भक्तों। वेदों में वर्णन है कि भगवान भोलेनाथ देवों के भी देव कहते हैं। ब्रह्मा और विष्णु जी भी इन्हें शीश झुकाते हैं भक्तों। भगवान भोलेनाथ की अनेक महिमाएं हैं भक्तों। भगवान भोलेनाथ इतने भोले हैं कि थोड़ी सी ही तपस्या मात्र से प्रसन्न हो जाते हैं भक्तों। इस भाग दौड़ भरे जीवन में यदि भगवान भोलेनाथ की महिमा श्रवण भी की जाए तो भक्तों का कल्याण हो जाता है। तो आइए भक्तों, करते हैं भगवान भोलेनाथ की महिमा का वर्णन। भगवान भोलेनाथ तो ऐसे वरदानी है कि थोड़ी सी ही भक्ति करने मात्र से अपने भक्तों को मनवांछित फल दे देते हैं। इन्हें कुछ कीमती भेंट भी चढ़ाने की जरूरत नहीं है। भगवान भोलेनाथ तो मात्र बेलपत्र और लोटा भर जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। इनके भोलेपन की तो अनेक कथाएं हैं भक्तों। जिस प्रकार इन्होंने भस्मासुर को बिना सोचे समझे वर दे दिया था, ये कथा तो सभी जानते हैं। भगवान भोलेनाथ को तभी तो भोले कहा जाता है। किंतु आज हम कुछ और महिमाओं का वर्णन करेंगे। तो भक्तों, चलिए सुनते हैं। काम था रोज शिकार वो करके
शिकार नहीं मिला। तभी उसने एक पत्थर देखा। धीमन सोचने लगा, क्या यही शिवलिंग है जिसको लोग पूजते हैं? और सुना है भोलेनाथ भक्तों की विनती सुनते हैं। उसने भोलेनाथ के शिवलिंग को साफ करना चाहा, किंतु उसके पास जल लाने के लिए कोई पात्र ना था। पास की एक नदी से वो अपने मुख में जल भर कर लाया और उसी जल से शिवलिंग को साफ करने लगा। भक्तों, शिवलिंग को साफ करके उसने विनती की कि भोलेनाथ, अगर मुझे शिकार मिल जाएगा तो मैं आपको भी चढ़ा दूंगा। वो नादान तो इतना भी नहीं जानता था कि भोलेनाथ को मांस नहीं चढ़ाया जाता। आखिर धिम्मन को शिकार मिल जाता है भक्तों, और भोलेनाथ को कुछ मांस चढ़ाकर बाकी वो घर में ले जाता है। उस शिवलिंग पर एक पंडित भी पूजा करने आया करता था। शिवलिंग पर मांस चढ़ा देखकर उसे क्रोध आया। उसने सोचा, ये कोई जानवर का ही काम होगा। उसने शिवलिंग की साफ सफाई की और मंत्रों द्वारा शुद्ध करके पूजा पाठ करके घर चला गया। अगले दिन धिम्मन शिकारी फिर आया और उसी प्रकार मुख में जल भर के शिवलिंग को साफ किया और मांस चढ़ाकर चला गया। पंडित अगले दिन फिर आकर देखता है और सोचने लगता है, भक्तों, चढ़ाता। अगर मेरे लग जाए, दूंगा उसको सबक सिखाए। हो करनी को पूजा पंडित आए, मांस के टुकड़े रोज ही पाए। बैठा शिव का ध्यान लगाए, विनती उनसे करता जाए। हो भोलेनाथ को कहने लगा है, मुझसे न जाता ये देखा है। आप ही भोले करे उपाय, कौन दुष्ट यहाँ मांस चढ़ाए। ओ पंडित कहने लगा मन ही मन, भोलेनाथ ने दे दिए दर्शन। जब है भोले सामने आए, पंडित ने दिया शीश झुकाए। भक्तजनों, पंडित ने भोलेनाथ से विनती की कि हे भोलेनाथ, आप इतना अपमान क्यों सहन कर रहे हैं? ये पापी शिकारी रोज आपको झूठे जल से स्नान कराता है और आपको मांस अर्पण करता है। आपको इसके पापों की सजा देनी चाहिए। इतना सुनकर भोलेनाथ कहने लगे, हे ब्राह्मण, इस शिकारी को पाप और पुण्य का ज्ञान ही नहीं है। ये तो सच्ची श्रद्धा से मुझे अर्पण करता है। इसके पास कोई पात्र ना होने के कारण मुंह में जल भर के लाता है, किंतु इसकी सच्ची श्रद्धा है। ये नादान नहीं जानता कि मांस खाना और मुझे अर्पण करना पाप है। अगर आपको इसकी सच्ची श्रद्धा देखनी है तो कल चुपचाप छुप कर देख लेना। अगले दिन पंडित ने वैसा ही किया भक्तों, जैसा भोलेनाथ ने कहा था।
धीमन शिकारी आया और उसी प्रकार मुख में जल लेकर भोलेनाथ को स्नान कराया और फिर मांस के कुछ टुकड़े लेकर भोलेनाथ को अर्पण कर दिए भक्तों। तभी शिकारी ने देखा कि शिवलिंग की एक आंख में जल बह रहा है। शिकारी उसे साफ करने लगा। आइए आगे की कथा सुनते हैं भक्तों। झुकाया और पंडित को ग्लानि आए, चुप करके सब देखता जाए। धीमन ने जितना भी प्रयास किया उनके नेत्रों से अश्रुधारा नहीं रुकी। जोर से पोंछा तो भोले के नेत्रों से रक्त बहने लगा। धीमन ने सोचा मैंने तो भोले की आंख ही फोड़ दी। उसने सोचा क्यों ना मैं अपनी ही आंख लगा दूं। धीमन ने अपना चाकू निकाला और अपनी एक आंख निकालकर शिवलिंग में लगा दी भक्तों। तभी दूसरी आंख से भी रक्त बहने लगा। धीमन ने अब अपनी दूसरी आंख पे जैसे ही चाकू से प्रहार किया कि भोलेनाथ के शिवलिंग पर लगा दूं। दूसरी आंख निकालने के पहले ही भोलेनाथ स्वयं प्रकट हो गए भक्तों। तभी वो पंडित भी वहां आ गया। भोलेनाथ कहने लगे, देखो पंडित, इस शिकारी की मेरे प्रति कितनी सच्ची श्रद्धा है। तो भक्तों, इतनी दयालु है भोलेनाथ कि एक पापी शिकारी को भी दर्शन दे दिए।
चुराया। यही पुजारी सोच रहा, घंटे को किसने लिया चुरा। हो दूसरा घंटा उसने मंगाया, ऊंचा करके है बंधवाया। कोई खोलने ना जिसे पाए, दिया सोच कर है बंधवाए। भक्तजनों, भगवान भोलेनाथ तो इतनी भोले हैं कि एक बार की बात सुनाती हूँ। कोई चोर था जो मंदिर से घंटा चुरा कर ले गया। जब पुजारी अगले दिन आया तो उसने देखा कि शिवलिंग के ऊपर जो घंटा बंधा हुआ था उसे किसी ने चुरा लिया। अगले दिन पुजारी ने नया घंटा मंगवाया और उसे ऊंचा करके बंधा दिया। भक्तों, वही चोर शिवालय में चोरी करने के इरादे से फिर आया। उसने देखा कि आज तो शिवलिंग के ऊपर बिल्कुल नया घंटा बंधा हुआ है। चोर ने सोचा मुझे तो इसकी अच्छी खासी कीमत मिल जाएगी, किंतु पुजारी ने घंटे को ऊंचा करके बंधवा दिया था। चोर का हाथ घंटे तक ना पहुंच पाया। तब चोर ने सोचा क्यों ना मैं शिवलिंग के ऊपर खड़ा होकर इस घंटे को उतार लूं। चोर ज्यों ही शिवलिंग के ऊपर खड़ा हुआ, भगवान भोलेनाथ उसको दर्शन दे दिए। कहने लगे, हे भक्त, बाकी श्रद्धालु तो मेरे ऊपर जल, दूध एवं बेलपत्र चढ़ाते हैं, तुमने तो खुद को ही मुझे चढ़ा दिया। मैं तुमसे अति प्रसन्न हूँ, कोई वर मांगो। भगवान भोलेनाथ को साक्षात देखकर चोर उनके चरणों में गिर गया और क्षमा प्रार्थना करने लगा। भक्तजनों, भगवान भोलेनाथ की ना जाने और कितनी ही लीलाओं के वर्णन से वेद पुराण भरे पड़े हैं। भक्तों, ये ना जाने कितने ही नामों से जाने जाते हैं। ज्योतिर्लिंगों के रूप में भगवान भोलेनाथ अनेकों भक्तों पर कृपा करते हैं। भक्तों, तो आइए भक्तों सुनते हैं भगवान भोलेनाथ की महिमा का वर्णन।
विश्वनाथ वहाँ भी। मानव जाता पावन धाम, करते हैं दर्शन भक्त तमाम। हो नागेश्वर और त्र्यंबकेश्वर, केदारनाथ और है घृष्णेश्वर। ज्योतिर्लिंग है सभी महान, भक्तों का करते कल्याण। भक्तजनों, भगवान भोलेनाथ भारत में अनेकों स्थानों पर ज्योतिर्लिंगों के रूप में विराजमान है। भक्तों, सभी ज्योतिर्लिंगों की अलग अलग कथाएं भी हैं। भगवान भोलेनाथ के ज्योतिर्लिंग के दर्शन मात्र से ही भक्तों को अनंत पुण्य प्राप्त होता है। सभी ज्योतिर्लिंग की कथाओं का वर्णन भी हम अपने सोनोटेक चैनल के माध्यम से कर चुके हैं। भक्तों, आप जिस भी ज्योतिर्लिंग की कथा सुनना चाहते हैं, सोनोटेक भक्ति चैनल पर उपलब्ध है। भक्तों, तो आइए सच्ची श्रद्धा से भगवान भोलेनाथ का ध्यान करते हैं। हो भोलेनाथ की कर लो भक्ति, जन्म मरण से मिल जाए मुक्ति। जो भी लगाए चरणों में ध्यान,
त्रिशूल धरता, स्वामी चक्र त्रिशूल धरता, जग करता जग भरता, जग करता जग भरता, जग पालन करता। ओम जय शिव ओंकारा, ओम जय शिव ओंकारा, प्रभु हर शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धा की धारा। ओम जय शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, जानत अविवेका, स्वामी जानत अविवेका, प्रणवाक्षर के मध्य, प्रणवाक्षर के मध्य, ये तीनों एका। ओम जय शिव ओंकारा, ओम जय शिव ओंकारा, प्रभु हर शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धा की धारा। ओम जय शिव ओंकारा, त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई नर गावे, जो कोई नर गावे, कहत शिवानंद स्वामी, कहत हरि हर स्वामी, सुख संपत्ति पावे।